तो गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज सुबह सुबह 6 बजे घर पर आ गया हूँ मैं मॉर्निंग में। तो दोस्तों आज हम खेलने वाले हैं अल्ट्रा लाइट, और आज आपको दिखाएंगे अल्ट्रा लाइट का क्या होती है। अगर आपको भी सीखना है तो कमेंट करें हमें, ताकि अल्ट्रा लाइट पे वीडियो बनाए हम। दोस्तों अल्ट्रा लाइट का एक अलग ही मज़ा है। जितना मज़ा हम बड़ी बड़ी मछली पकड़ते हैं, इनसे ज़्यादा मज़ा हमें जो छोटी छोटी मछली आती है इसे पकड़ने में आता है। तो हम हर तरह की मछली को कैच कर लेते हैं अल्ट्रा लाइट पे। ये देखो अपना सेटअप है, ये रील है अपनी, और लाइन भी है, बहुत छोटी लाइन है, 26 mm की लाइन। ये रोड भी 6 फीट की है, पावर फाइटर। और अपना रील है अबूक रसे का मैक्स 4। और ये अपना लोअर है, ये देखो एक कास्ट किंग का है अल्ट्रालाइट स्पून। तो आज देखेंगे आप अल्ट्रालाइट फिशिंग। तो कमेंट करना अगर पसंद आए तो अल्ट्रालाइट फिशिंग, और नहीं तो सब्सक्राइब करना चैनल को और लाइक करना इस वीडियो को। तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अपनी लोकेशन आ गई है। लग गया अपनी फर्स्ट कैच हो गया दोस्तों अपना। लो क्वालिटी की हुक है दोस्तों, थोड़ा आराम से निकलेंगे। और अपना अल्ट्रालाइट सेटअप है, झाड़ियों में नहीं जाना चाहिए। ये दिक्कत होगी दोस्तों, इसलिए हमेशा ड्रैग कम रखिए। जब करीब आएगी तभी इधर फोर्स देगी, इससे बेटर ड्रैग थोड़ा कम रखें, ताकि ना ही हुक सीधा हो और ना ही मछली की। ये देखो
तभी निकलना, काफ़ी जल्दी नहीं किसी की। जल्दी में अक्सर मछली मिस जाती है, जल्दी में। अगर अच्छी फंसी है तो निकल ही जाएगी। ये दोस्तों हर बार लगती है, इनसे बड़ी साइज थी ये, जो अपनी वीडियो में हर बार आती है ना, इनसे बेटर है, साइज बेहतरीन इनसे। और ये दोस्तों अपने कास्ट किंग में लगी है, अल्ट्रालाइट कास्ट किंग, जो अपने यहाँ कोई नहीं चलाता इसको, किसी भी एंगलर के पास नहीं मिलेगा आपको। और यार बड़ी साइज है दोस्तों, आज देख सकते हो। ओके, वाला बेहतरीन साइज दोस्तों, ये अच्छी साइज लगी है अपने को बहुत टाइम के बाद वालागो में, देखेंगे। और तो दोस्तों इसको चलाने के लिए जो पानी है ना, वो मेला होना ही नहीं चाहिए, कम से कम मेला हो जाए, और अक्सर इसे बेहतरीन पानी में यूज़ करें। इसका नाम कास्ट किंग है दोस्तों, कास्ट किंग का लूर है। दोस्तों मासी रह चुकी है यहाँ पे।